Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Nanda Sahoditam Sri Nanda Nanda Nanga Bande Radhika Charanodayam Gopijana Samayuktam Binda Vanam Vancha kalpataruva shakipasindh bhivacha Patitanang pavane bhavashnavi bhyo namo namah Mukam karo divachalang pangung lang haitigiram Yat ki patam hang bandhi paramananda madhavam Bindavi tulsi de bhai piyavi kesava sacha Shna bhakti pade devi satta bhattvai namo namah Narayan namaskitta naram chaiva narottamam Devin saraswatiṃ vyasam tato jayo mudire Sankirtane krishna kathopadese Gauri patrasya prakasa necha Sadhanurakta guru bhakti yukta Bhakti pramodaksha jagod bharana Dhyam sada paribhavagnam avishtadoham Tethas padam siva virenchanutam saranyam Bhittatiham panatopal bhavadipodam Bande paha purusate charanarvindam Yatpada pallavana kachanda mani chataya Vispurjita kimapika bhavadu suadarshi Purnanuragura sasagura saramurti Saradhika mai kada kivam karosh Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Bindu Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Bindu Hare Krishna, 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 Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare, Hare. Ajanulambita bhujau kanaka badato Sankitanai kapitaru kamala yataksha Vishambaru dijavaru jugadharma palo Bande yagat priyakaru karuna bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin cha muktin cha dada sinitam Bhavan rupen sada naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushitabham bhagam Narayano priyamananga madapaharam Varanasi prapati bhajavishanatham
Bhagisajoshyavadane Lakshmir jasacha bhakshasi Jasyas deide sambi Vam Nishingam hamhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Se Se Adhikare Janishtha Saguna Parikirtitaha Viparjayastu Doshaha Sad Ubhayo Resha Nirnayo Sheshe adhikare janishtha saguna parikirtata viparyastu dosha sad ubhayoresha nirnayo Sheshe adhikare janishtha saguna parikirtata viparyastu dosha sad ubhayoresha nirnayo Gauriya Goshtipati Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guru Ji ne bachaye Jagat Guru Ji ne bataye jab that Vishnu Sarva Jeev Sarva Anant Jeev ka Vishnu Niyamak hai controller aur Ishwar Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guru Ji ne bataye Vishnu Sarva Jeev ka Niyamak hai Sarva Jeevo ka Niyamak hai aur Ishwar hai Tamam Jeev jo jo karma karte rehte hain Ishwar tadanurup phal daan karte hain phal data Vishnu, Bhagavan. Karmanya adhikaraste ma phaleshu kadachana. A phaldata Ishwar tadanurup. Accordingly, Ishwar phaldan karte hai jivoga. Purva purva karmo ke unusar, purva karmanusar, jivoga under me pabritri. पूर्व संस्कार के अनुसार वर्तमान जन्म में जीवों का एक स्पेशल किस्म का संस्कार देखा जाता है प्रवृत्ति पूर्व कर्म अनुसार जो संस्कार बनता है उसका मुताबिक जीवों का प्रवृत्ति इंटेंसिटी अंदर में प्रवृत्ति पैदा होता है और इसी का अनुसार ईश्वर का प्रेरणा कार्य ईश्वर का प्रेरणा के द्वारा कर्म करते रहते हैं ऐसे परात्पर अखिलेश्वर भगवान इसको भगवान को गलत समझने का कोई रास्ता ही नहीं है क्योंकि पहले ही बता दिया नादत्य कस्यचित पापम न चैव सुकृतिम विभुम Agyaneno avritam jnanam tenam yanti yantava. Vibhu, Paratpar Akhileshwar, kishi ka paap, punno, ye sab leke, bilkul vyast nahi hai. Ye sab lene ke liye tayar nahi. Kyunki jeev apna apna karma phal ka anusar karma karte rehte hain aur purva sanskar ke anusar jeevo ka andar mein jo prerana data प्रचोदना ऐसे तो हम लोग गायत्री मंत्र जप करते सुबह में जो प्रचोदना प्रेरणा देंगे भगवान जो काल चर्चा किया था वो ध्वरित आत्मना आत्मनम याद है ना अपने आप को उद्धार करने का कोशिश करो मतलब जीवों का अंदर में अनादिकाल से विद्या अविद्या दोनों हैं विद्या का सहारा लेकर अविद्या को पराजय करो इसका पॉसिबिलिटी है
और अविद्या का सहारा ले लिया इच्छा का अनुसार, भी तो चेतन वस्तु स्वइच्छा है तो हो गया छुट्टी, नीचे चला गया। ऐसे शेष अधिकारी जान निष्ठा सगुण परिकीर्तितः, अपना अपना अधिकार का अनुसार जो निष्ठा प्रकट करते हैं जीव, वो गुण है उसको अतिक्रम करके जो उल्टा सीधा करने जाए वो दोष है। उल्टा सीधा मतलब जैसे कि उसका अंदर में आया मेरा जो मैं अभी बद्ध दशा में क्षत्रिय अवस्था में हो, मेरा क्षत्रिय अवस्था या तो वैश्य अवस्था, इसको अतिक्रम करके इच्छा करके ब्राह्मण का गुणावली को ग्रहण करने का प्रयास प्रचेष्टा करे, ये ठीक नहीं। ऐसे तो बहुत बार कह चुके हैं बद्ध अवस्था में है, जब तक तमाम जीव बद्ध अवस्था में है तब तक ये वर्णाश्रम धर्म में रहने से उसका भलाई है, अच्छा है। तमाम जीव मतलब ऐसे तो भारत भूमि कर्म भूमि है, बाहरी जगत जो है वो कर्म भूमि नहीं है। कर्म मतलब वेद का मुताबिक वेद को फॉलो करने वाले वो नहीं है, तो उसमें उसका क्रियाकर्म सारे गलत है वो। लेकिन एक चीज अच्छा है विदेश में, वो अपना अपना संस्कार का अनुसार जो उसका अंदर में प्रवृत्ति है, ये प्रवृत्ति का जो बात है इसको यूटिलाइज करते हैं। जैसे इसका अंदर में प्रवृत्ति है खेल कूद में, कौन सी खेल में इसके सहायता कर दे तो एक ही हुआ, फिर भी एक नहीं। वर्णाश्रम धर्म पूरा अलग चीज है, लेकिन एक चीज अच्छा है उन लोगों में जिसका अंदर भी जो प्रपेंसिटी प्रवृत्ति दिखा जाता है उसको सहायता करके थोड़ा आगे बढ़ाना। लेकिन ये प्रवृत्ति में चोरी करने का बदमाशी करने का है उसको ये सहायता करे ऐसा नहीं, ध्यान देके जो ये जो है से अधिकारी जो निष्ठा अर्थात अपना अपना अधिकार, अपना अधिकार नीचा है अपना जो, फिर भी अच्छा है। परोधर्म भयावह, परोधर्म भयावह सधर्म निधनम से हो, सधर्म में अभी अगर आप क्षत्रिय हैं, क्षत्रियो सधर्म है इसी का अनुसार काम करो, अर्जुन को जैसे भगवान ने उपदेश किए ऐसे तो अर्जुन नित्य जगत का पार्षद है, फिर भी लीला प्रकट करने के लिए क्षत्रियो बन के आए हैं। और सधर्म निधनम से हो, अपना क्षत्रिय अवस्था में क्षत्रिय धर्म पालन करे ये भी अच्छा है, अपना धर्म खोटा है फिर भी, लेकिन अतिक्रम करके दूसरे का धर्म का पालन करने जाओ उसमें हर हालत में मुसीबत आ सकता है, ये बहुत विचार के विषय है। और सधर्म निधनम से हो बोला, सधर्म में अगर निधन भी हो जाए फिर अगले जन्म में सुजोग मिलना ये तो स्वाभाविक है। कहने का मतलब है जब भी विष्णु सर्वजीव का नियामक है, डायरेक्टली इनडायरेक्टली सारे तमाम दुनिया को चला रहे विष्णु, सर्व जीवों का नियामक है, कंट्रोलर और स्वयं ईश्वर भी है। और जीव पूर्व संस्कार के अनुसार जो कर्म में लगे रहते हैं इसमें क्यों लगेगा, कर्म करने की इच्छा क्यों पैदा हो, भले ये भी प्रेरणा आता है अंतर से, अंदर से पूर्व संस्कार के अनुसार इसका जो कर्म करने का एक जो इच्छा है इसमें भी प्रचोदना प्रेरणा भगवान से ही आता है। जिस बात दुष्ट अर्जुन ने खुलासा किया मरने का पहले, जनामि धर्मम नौचमे प्रवृत्ति, जनामि अधर्मम नौचमे निवृत्ति, तया ऋषि के शहीदी स्थितेन यथा नियुक्तोस्मि तथा करोमि, यही बात का खुलासा।
पूर्व संस्कार दुजन का खराब है, ये कली अंश में जन्म है। दुर्योधन कह रहे हैं कि मैं जानता हूं धर्म क्या है, लेकिन मेरा अंग में रुचि नहीं है, क्या करूं। मैं जानता हूं ये अधर्म है, ये करना उचित नहीं है, लेकिन अपने को रोक नहीं कर सकते, रोकना संभव नहीं, मेरा रोक नहीं पाता, वही खराब काम करने में मेरा रुचि है। मतलब ये हुआ, जीव खमाखा अपना कर्तापन लेके अपना कर्मफल को भोगे, अपना कर्तापन जो है इसको लेके जीव भोगते रहे, और सूक्ष्म रूप से भगवान जो है उसका जो कर्मफल देते रहते हैं वो अपना ही कर्मफल, भगवान को दोष देने का कुछ नहीं है। और जो प्रेरणा है, चाहे अच्छा है बुरा है, वो तो जीव अपना पूर्व कर्मफल का अनुसार ही करते रहते हैं, लेकिन करने का जो इच्छा है ये करो, ये प्रेरणा भगवान से ही आता है। पूर्व कर्मफल के अनुसार, कर्मानुसार जीव का प्रवृत्ति ईश्वर प्रेरणा का द्वारा इफेक्टिव होता है, कार्यकारी। जीव हेतु कर्ता वा प्रयोजक, प्रयोज्य कर्ता, और ईश्वर प्रयोजक कर्ता। जीव निज कर्म का कर्ता बनना चाहता है और फल कर्म का फल भी भोगना चाहता है, कर्म करना चाहता है। वो कर्म करने का पहले आशा रखता है, मैं ये कर्म करता हूँ इसका फल हमको मिलनी चाहिए। ये जीवों के अंदर में है, जीव निज कर्म कर्ता होना चाहता है, कर्ता अहम इति मन्नते। और जो फल भोग का अधिकारी होता है, अपना कर्म फल तो अपनों को ही भोग करना पड़े। और फ्यूचर में क्या कर्म में लगेगा जीव, फ्यूचर में क्या करने का इच्छा है, क्या करना है भावी कर्म को उपयोगी, ये जो है ये सब कर्म जो है सकल कर्म भोग और कार्य कारण प्रयोजक कर्ता रूप में ईश्वर कर्तृत्व है। सकल कर्म फल भोग में वो कर्मफल जो भोग है और कार्य कारण में प्रयोजक कर्ता रूप में ईश्वर कर्तृत्व जरूर है, इनडायरेक्टली। समझ नहीं पाते ये। और जो शरणागत है सदगुरु का चरण में, सदगुरु का चरण में अर्थात भगवान का चरण में जब शरणापत्ति स्वीकार करे, तब तो भगवान स्वयं ही डायरेक्टली, और तो इनडायरेक्ट कोई विषय नहीं। शरणागत भक्त का पालक रक्षक स्वयं ही भगवान है। शरणागत भक्तों के भगवान स्वयं ही परिचालन करते, जो प्रचोदयात मंत्रों के द्वारा बोलते हैं, और बहिर्मुख व्यक्ति भगवान का द्वारा ही चालित तो होते हैं, लेकिन माया के द्वारा, मतलब इनडायरेक्टली। बहिर्मुख जीवगण माया शक्ति के द्वारा चालित तो होता है, और माया किसका है, भगवान का ही इनडायरेक्टली। ये आरोहवाद कर्ता अहम इति मन्नते, अपना बाल भरोसा पर जो आशा रखने वाले जो है ये आरोहवादी। रावण आरोहवादी, हिरण्यकशिपु, कांस, सब आरोहवादी, सब नो अपना अपना ताकत पर भरोसा रखने वाले। रावण स्वर्ग का सिरी बनाने का इच्छा प्रकट किए, लेकिन आज बनाएंगे काल बनाएंगे चलो परसों बना लेंगे, ऐसा करके अच्छा काम को डिले किया, और उसका तो हालत बहुत खराब हो गई। रावण का जो स्वर्ग बनाने का प्रयास प्रचेष्टा नीति प्रिंसिपल टेक्नोलॉजी जो है वो ऐसा ही है। कुछ करने का लाइन है,
ऐसा करके जीव अपना अपना कर्म फल को भोगते रहते हैं और क्षमा का भगवान को दोषारोप करते रहते हैं। भगवान कुछ नहीं किया उसका। गीता में आपको जानकारी है, पहली चर्चा हो चुका, प्रकृते हे क्रियमानानि गुणै कर्माणि सर्वशः अहंकार विमुरात्मा कर्ता अहम इति मन्नते। समझा नहीं बात को? बोले महाराज पहले आपने बताया कि प्रकृति जो है, प्रकृति तो प्रकृति का अंदर में तो कोई कुछ नहीं है। प्रकृति का अंदर में वो तो इनर्ट वस्तु है। हाँ आप समझे नहीं, हमने पहले भी बताए प्रकृति और पुरुष का साथ आपस में हिलमिल अनंत काल रहने का कारण एक का गुणावली दूसरे में संचालित हो। प्रकृति जब भी इनाट है फिर भी प्रकृति का अंदर में पुरुष अर्थात चेतन वस्तु संयोग के कारण प्रकृति को एक्टिव देखा जाता है। एक मिसाल दे दे, उदाहरण समझ में आए, हैरान करने वाले बात है। अमेरिका में ऐसा कई कंपनी हैं जहां कोई कुछ नहीं है, विकसित रोबोट जो है कंट्रोलिंग करता है। वो रोबोट ही है सब कुछ कंट्रोलिंग करता है, मैन्युफैक्चरिंग पैकिंग सब कुछ, जो कुछ है कोई किसी का बात सब रोबोट करते रहते हैं। अब मतलब ये है रोबोट का अंदर में अगर जो एनर्जी है इसको बाहर निकाला जाए, रोबोट कैसे काम करे? बाहर से तो एनर्जी जरूर जाए, उसका बाद रोबोट का अपना अपना बुद्धि लगा सीखे। लेकिन जैसे पूरा एनर्जी को डिटैच करने से रोबोट कोई काम का नहीं है, ऐसा ही है। और अगर एनर्जी दिया जाए बाहर से तो लगता है कि आदमी जैसे ही है, अरे बातें करते रहते हैं, पूरा जो जो प्रश्न करोगे उसका उत्तर दे, अरे माल फैक्ट्री प्रोडक्शन है सब कुछ सब कर रहा है संभाल रहा है, ऐसा मान। तो ये प्रकृति है क्रियमानानी, प्रकृति एक्टिव रूप से जबकि अचेतन है। हमारा जो शरीर है पांच भूतों का बना हुआ है, खीति अपोतेज मरुद्भम है, तो इनर्ट वस्तु है लेकिन इनर्ट नहीं है फिर भी, क्योंकि इसका अंदर में चेतन वस्तु प्रवेश होने के कारण हमारा अंग प्रत्यंग जितना सारे है सारे संचालित हो रहा है। ऐसा ही मानो कि प्रकृति ही क्रियमानानि गुणै कर्माणि सर्वशः अहंकार विमुरात्मा कर्ता अहम इति मन्यते। खामाखा ये जो कर्तापन है इसको लेके ही समाम तमाम जीव मर रहा है, खामाखा मर रहा है। मरने का कोई कारण नहीं, खमाखा मर रहा, क्या करे? बचाने की कोशिश करो, बचेगा नहीं, वो लात लगाएगा, जा बाप मैं ठीक हूं बोलेगा। ऐसे प्रकृति ही क्रियमानानि गुणै कर्माणि सर्वशः, प्रकृति का जो गुण है तीन गुण है सत्व रजो तमो गुण, ये इतना एक्टिव है जिसका अंदर में घुसे उसको सत्यानाश करके रखे, नचाते रहेगा। ये जो त्रिगुण है प्रकृति का ये सारे जीवों को चला रहा है। आप समझा नहीं ना, सूक्ष्म दर्शन खोल जाए तो समझ में आएगा। पूरा तमाम ये त्रिगुण जो है ये नचा रहा है पूरा दुनिया को, किसी को समझ में नहीं। जैसे नटो नटो धरो यथा, कुंती देवी जी ने भगवान को बताया कि नटो नटो धरो यथा। जैसे हमारा बचपन में पुतली नाच जानते हो, पीछे से काला धागा या तो बाल है लंबा इसके द्वारा बंधा हुआ है, और ऐसे नाच रहा है पुतली, बातें कर रहे हैं कि लगे कि पुतली बात करे। बचपन में देखा, अब तो मशीन, अब तो कंप्यूटर का युग हो गया, इलेक्ट्रॉनिक युग। अरे बच्चा भी खेल रहा है, एक साल का बच्चा मोबाइल में टान रहा है लेकिन हमारा जमाने में बच्चे में तो कुछ नहीं था ये सब, बड़ा हैरान की बात है। सुंदर पुतली नाच ये सब है, आप आजकल का बच्चा ये सब देखेगा नहीं, इधर बेकार है, हैं? तो ऐसे ही नचा रहा है। प्रकृति का तीन गुण और गुणे गुना
guna guneshu vartan is ek gun dusre gune ke sath ek gun dusra gun ka sath dashing pushing ho raha hai hain collusion ho raha hai jaise gari ka sath gari dhakka lagta hai na aise hain aur iti matta aisa jankari leke jo buddhiman vyakti na sajjate sajjate mane usme योगदान नहीं करते अपना एनर्जी नहीं लगाते गुना गुणेश वर्तन इति मत्या न सज्जते ये समझ पाता जो तत्वज्ञानी व्यक्ति है एक दूसरे कुछ क्षमा का कुछ कारण नहीं है सुबह में उठा पांच साढ़े पांच छह बजे है सुबह में मौन धारण करो चुपचाप रहो अरे अचानक है ना अचानक बहू ने कुछ कह दिया इतना आस्तिक इतना धीरे से बोला लेकिन वो बोलने का साथ साथ सासू माँ चिड़ गया एकदम इतना चिड़ गया जो चिल्ला चिल्ली लग हाल एकदम लड़ाई लग गया बोला अच्छा से एकदम धीरे से ऐसा बोला जैसे कुछ भी नहीं है हमारा इधर धानी लंका मिलता है छोटा ऐसा इतना छोटा लंका है मिर्चा वो एकदम जला के रखकर तित्तो महाराज बोलते थे भक्ति वाला तित्तो आसाम का लंका बोरी बाप रे बाप एक लंका का दस भाग का एक भाग दो तो खा नहीं सकोगे इतना पॉइजन है पॉइजन तो ऐसे ही है कहां कुछ नहीं है प्रकृति का गुण के द्वारा प्रेरित होके और चेतन वस्तु अंदर में है वो अपने को करता हम मन्नते हम सोचते हम सासू माँ हैं वो सोचते हैं हम बहू हैं वो सोचते हैं हम स्वामी हैं श्री ऐसा करके अपना अपना एक टाइटल बना के रखा है परिचय बना के रखा है और तमाम दिनों तमाम दुनिया ऐसे ही लड़ाई में लगे हुए है प्रकृति की हमारा ये उसका संपत्ति हड़प करे पिता पुत्रों को विश्वास नहीं करते पुत्रों पिता को विश्वास नहीं करते पैसा जेवड़ा जितना है सब लेना चाहता है चोरी कर लड़ाई लग गया ऐसा विचार किया जाए तो तत्वज्ञानी जो पुरुष है वो तो हंसते रहते हैं दुनिया में लड़ाई चलते हैं और तत्वज्ञानी पुरुष हंसते रहते क्या कर रहा है देखो मूर्ख ये इससे छीन लाए जेवर बहु छीन रहे तो हैं सासू माँ से पूरा जितना जो जेवर आता है सब सब अपना लॉकर में भरना चाहता है लेकिन ऐसे ही ट्रांसफर एक हैंड एक हाथ से दूसरा हाथ में ट्रांसफर होते जा रहा है और कुछ नहीं विचार बनाओ तो देखो तमाम दुनिया में जब से पृथ्वी सृष्टि हुआ तब से पृथ्वी में जितना रिसोर्स है एक इकोनॉमिक्स में बात आता है रिसोर्स मोबिलाइजेशन वो जो रिसोर्स है रिसोर्स को काम में लगाया आदमी थोड़ा चेंज हुआ जैसे सोने मिट्टी का अंदर है और सोने को ऊपर लाया गया खनी में माइन है ना गोल्ड माइन साउथ इंडिया में बहुत है एमपी में भी है गोल्ड माइन और उसका बाद उसको शोधित किया जाए उसका बाद उसको शोधन करने के बाद मार्केट में जाए और गवर्नमेंट खरीदे कि पब्लिक खरीदे बस वो होते रहता है लेकिन जहाँ भी जाए जहां भी जाए जब भी जाए पूरा तमाम पृथ्वी पृथ्वी सृष्टि होने के समय में जितना अमाउंट गोल्ड था हीरा था मोती था कुछ भी था आज भी वैसा ही है नेट सिर्फ एक हाथ से दूसरे हाथ में जा रहा है विचार करके देखना ध्यान नहीं दे रहा मेरा बात को विचार करके देखना जितना पृथ्वी में पृथ्वी सृष्टि होने के समय में जितना सारे गोल्ड था अब भी वही है सिर्फ हाँ चेंज होके कि अमेरिका गया कि इंग्लैंड में गया कि इधर गया बिखरा हुआ है तमाम भगवान का ही है पड़ा हुआ है और जीव हमारा है हमारा इतना जेवर है ये चिल्ला रहे करता हम इति मन्नत कहाँ जाए तमाम ये जो हमारा जो कोहिनूर हीरा है पृथ्वी में एक ही है कोहिनूर हीरा ब्रिटेन का आदमी सब चोरी करके ले गया और वहां रखा हुआ है कोहिनूर हीरा वो तो खा तो नहीं लेगा और खाएगा क्या
हजम तो नहीं करेगा, उधर ही है, चलो चलते रहेगा। जब तो शिष्य रहे तो चले, और कोई तोड़फोड़ करे तो तोड़फोड़ करे, कुछ भी हो, लेकिन जाएगा कहाँ, है तो वहीं। ऐसा करके हस्तांतरित जितना सारे संपत्तियां हैं सब हस्तांतरित होते रहता है, और पब्लिक बोलते हैं हमारा है हमारा है। जमाना खराब आया, जमाना खराब आया तो राजा राजा फकीर बन गया, फकीर राजा बन गया, ऐसे कभू राजा कभू पूजा कभू, ऐसा करी चैतन्य चैतन्य में। और ब्रह्मांड भूमित गुण भाग्यो जान भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद है भक्ति लाता, ये सबसे बड़ा अनमोल चीज है। लेकिन मैं बोलने से क्या होता, किसी को समझ में आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, क्या करे, अगर आए तो अच्छा है। ऐसा करके प्रकृति का त्रिगुण सब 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 जीवों को नचा रहा है, जितना सारे जीव है सबको नचा रहा है, और अहंकार के द्वारा प्रेरित होके विमूढ़ आत्मा ये करता अहम अहम करता ऐसा करके चल रहा है बस, और कुछ नहीं। विचार करके देखना ये बात, तत्वज्ञानी पुरुष वो है जिसका अंदर में कोई रिएक्शन भी नहीं है। पहले विचार करके देखा, याद है आपको, जैसे मिट्टी का ढेला पे पत्थर पे सोने का कुछ चीज देखा तो सब में एक ही दर्शन है, ये जो एक ही दर्शन है देखा, ये पंडित वास्तविक पंडित कौन है, वास्तविक ये पंडित है जो सब चीजों में एक चीज दिखा, सब वस्तु उसका अंदर में सोने का एक टुकड़ा है या तो पत्थर का टुकड़ा है या तो मिट्टी का ढेला है। ज्ञान ओ विज्ञान ओ तृप्तात्मा कुटस्थ विजितेन्द्रिय युक्तो इति उच्चते योगी समु लोष्टास्मो कांचना, याद है ना काल चर्चा हुआ था। ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा कुटस्थ विजितेन्द्रिय युक्त न युक्त इति उच्चते योगी समु लोष्टास्मो कांचना, ध्यान देना। ज्ञान विज्ञान तृप्तात्मा काल व्याख्या किया, कुटस्थ तो किसको बोला जाता है, विजितेंद्रियो जो है अपना इंद्रियों पर जय प्राप्त किया है, ये युक्त तो है, युक्त तो इति उच्चत यही योग युक्त तो है, ये योगी जो है समो लोष्टास्मो कांचना, अस्मो मतलब पत्थर, हाँ हाँ लोष्टास्मो कांचना मृत्तिका, हाँ पाषाण पत्थर का टुकड़ा सुवर्ण तमाम चीजों में एक ही चीज देखते, वो तो जानते एक परिणामविद, परिणामविद साधु जो है सब जानते। दो चार दोस्त हैं, एक लड़की का पीछे लड़ाई हो गया, एक दूसरे को खून कर दिया, और बोला हमको चाहिए, वो बोला हमको चाहिए, ऐसा करके एक दूसरे को खून कर दिया, तीसरा भाग गया और एक पकड़ा गया, कुछ भी नहीं है। ये प्रकृति का चीज है, ये प्रकृति का विकार है, ये शरीर जो है प्रकृति का विकार है, और खिति अपतेज मरुद बोम से बना हुआ है, वो स्ट्रक्चरल एनालिसिस करने जाए तो कुछ नहीं है, लेकिन ऊपर से बहुत अट्रैक्शन है, और क्या करें, लड़ाई में उलझे हुए हैं सब, हर वक्त लड़ाई चल रहा है। ऐसा करके काल विचार हो रहा था, जे प्रशांतवात्मा प्रशांतवात्मा विगत भीर ब्रह्मचारी व्रते स्थित मन संयमो मच्चित्तो युक्तो असीतो मत्परा, ध्यान देना। प्रशांतवात्मा पहले बोला, प्रशांतवात्मा शांतो ये ट्रैंक्विल
और पीसफुल जो है शांत हो गया, लेकिन प्रशांत लगाने से बहुत ताकत बढ़ जाता है। साधारण शांति भाव वो नहीं, प्रशांत हो बिल्कुल अंदर से क्षोभित नहीं होने वाले, इसका जो चित्तवृत्ति है बिल्कुल क्षोभित नहीं होने वाले, प्रशांत आत्मा। ऐसे तो आत्मा स्त्रीलिंग होनी चाहिए क्योंकि शक्ति है, तो अंतर से बिल्कुल क्षोभित नहीं होने वाली है। प्रशांत आत्मा विगत भीर, भय बोल के कुछ चीज है ही नहीं। भय कब आता है? ऐसा देखो हम लोग सब कितना डर जाते हैं, कितना डर जाते हैं आदमी, लेकिन प्रहलाद महाराज किसी भी स्थिति में निडोर होके रहता है। जैसे हिरण्यकशिपु के सामने तमाम दुनिया हिलते रहते, वो खुद भी बोला अरे मेरा जो भ्रुकुटी है, मेरा भ्रुकुटी थोड़ा टेढ़ा करने से दुनिया हिल जाता है, और तेरों को कहां से शक्ति मिला, कहां से ऐसा ताकत मिला कि मेरा सामने दम लगा के बात कर रहा है? कौन है तेरा पीछे, इतना तेरा ताकत है? तो हिरण ने किसी को समझा नहीं, प्रहलाद महाराज डरने वाला नहीं है। क्यों? इसका तो कोई द्वितीय अभिनिवेश नहीं है, ये कोरोना का पीरियड में वो शांति से चल रहा है मेरा काम, ठाकुर जी का कृपा से। वो कोरोना पूरा दुनिया को हिला रहा है, हमारा आनंद है, चल रहा है, सब सारे आनंद से चल रहा है, ये ठाकुर जी का लीला है। मरे तो मरे, जब तक जिए तब तक तो कुछ करे, मरे तो मरे, आज नहीं तो कल तो मरेगा ही। तो प्रशांत आत्मा विगत फिर, प्रहलाद महाराज का कोई डर नहीं है क्योंकि उसका अटेंशन एक वस्तु में है, अद्वैत ज्ञान तत्व से भगवत चरण में। और हमारा डर पैदा तब हो सकता जब हमारा अटेंशन घूम जाए थोड़ा, भगवान छोड़ के कोई दूसरा वस्तु है, मेरा शत्रु है, मित्र है, ऐसा करके मन हिलता है। अगर अटेंशन हमारा गोल जो है, टारगेट जो है एक है, और तमाम दुनिया का जो डाइवर्सिटी है उसमें भी हमको डरने का कोई बात नहीं है, क्योंकि सांपों का अंदर देखे तो उसमें भी अद्वैत ज्ञान तत्व का ख्याल होना चाहिए, कहाँ से सांप आ गया, सांप का अंदर भी जैसे मीराबाई ने किया, इतना जहरीली सांप भेजा राणा ने फल का टोकरी में, फल का टोकरी खोला तो देखा छा एकदम उठा, तो मेरा तो गिरिधारी लाल बोला, तो सचमुच गिरिधारी हो गया, गिरिधारी सीला। इतना पैसों का चरणामित तो सर्वत भेजा तो वो भी अमृत बन गया, कुछ नहीं हुआ, हंसकर पी गई मेरा। हर कण कण में भगवान है, जिसका अनुभव है उसका विवेक वैराग्य स्वाभाविक है। हम चर्चा करेंगे भक्ति परसानुभव विरक्तिर अन्नत चैषती के एक कालहा प्रपद्य मानस, ये श्लोक काल चर्चा करेंगे। अब दिखाएंगे ये कुछ नहीं है, इसमें कुछ नहीं है, भक्ति रहे तो सब रहे, ज्ञान रहे वैराग्य सब रहे, भक्ति परसान तो तीनों एक साथ, ऐसा नहीं कि एक दूसरे को छोड़ के, भक्ति है तो सब है, भक्ति नहीं है तो कुछ नहीं है। तो भयम द्वितीय विनिवेश, द्वितीय विनिवेश का कारण भगवत तत्व विज्ञान में ये सबसे बड़ा अनमोल चीज है। अद्वैत ज्ञान तत्व में आस्था रखने वाले दुनिया में गिनती करके बोलो कि एक दो तीन चार कितना है, तमाम अनुभव में उतारा, ये इस सब भगवानी है। चैतन्य महाप्रभु जी ने ये दिखाया ना, सांपों का अंदर में अगर सांप ना देखे भगवान देखे तो सांप क्या कर सकता, कुछ नहीं कर सकता, कुछ नहीं कर सकता ना। तो प्रशांत आत्मा विगत भीर, विगत भीर ब्रह्मचारी बतस्थित, ध्यान देना, पहले प्रशांत आत्मा बोला, अंतर से एकदम प्रशांति को प्राप्त किया, कोई कामना वासना कुछ नहीं। ऐसे तो बेचैनी पैदा होता है कामना वासना से, संकल्प विकल्पात्मक, संकल्प विकल्पात्मक हमारा जो
कच्चा मन है, यही मेरे को मुसीबत में डालने वाली। मन एव मन स्वानम करणो बंधन मोक्षयो, बताया ना कल, मन एव मन स्वानम, ये जो मन है ये मन ही हमारा बंधन और मुक्ति का कारण मान जाए। मन ही मेरा बंधन का कारण और ये मन ही मेरा मुक्ति का कारण मान जाए। जो समझे वो समझे, जो नहीं समझे तो कैसे समझाए उसको। ऐसा करके हमने विचार करके देखा, ये बद्ध मन जो है यही बंधन का कारण और मुक्त मन जो है यही मोक्षों का कारण। मन एव मनुष्वानम करुण बंधन मोक्षयो, यही तो कारण है ना। तो प्रशांत आत्मा, अंदर से कोई कामना वासना संकल्प कुछ नहीं है, संकल्प विकल्प कुछ नहीं है, और इसीलिए कोई चाहत नहीं है, कोई अटेंशन नहीं है किसी वस्तु में। इसलिए विगत भी कोई वस्तु प्राप्त करने का इच्छा हुआ, कोई वस्तु हैरा गया, और प्राप्त करने के साथ साथ उसको रक्षणाभिक्षण, उसको प्रोटेक्शन के रखो, सोने आया बहुत हैं 25 kg और उसको रख संभालने के लिए मेरा बेचैनी है। अरे तो मैं अच्छा हूँ, गौशाला में आए तो गोबर लेके जाओ और कुछ नहीं है, कोई टेंशन नहीं, आराम से सो जाओ, काहे का टेंशन लगाए भाई, दो दिन बाद जाना ही है, क्या फालतू, भगवान सब भेज रहा है, सब कुछ भेज रहा है ठाकुर, चाल आटा छोले बादाम सब भेज रहा है ठाकुर, हमने मांगा नहीं, अपने आप आ रहा है, क्या करे, मैं मजा देखते रहता हूं। ऐसे ही प्रशांत आत्मा विगत भीर ब्रह्मचारी बतस्थित, और मन संयम मच्चित्त युक्त असित मतपर। यहां विशेष बात ध्यान देने वाला यही है, काल जिस बात को चर्चा नहीं कर पाया, यही बात को बहुत फुल अटेंशन कर, क्योंकि इसमें बहुत तरह लफड़ा हो सकता, लड़ाई हो सकता। ये प्रशांत आत्मा विगत भी ये तो समझा, लेकिन बाद में जो ब्रह्मचारी प्रतिष्ठित था इसमें धक्का लग गया, क्या सब आदमी बोध ब्रह्मचारी पालन करे तो दुनिया उजाड़ हो जाएगा, हैं हमको तो चाहिए, पिता माता चाहिए, भाई बंधु चाहिए, कहां से ब्रह्मचारी सब हो गया, हैं यही बात का खुलासा होनी चाहिए। ये विवाहो और ब्रह्मचर्य क्या है, ऐसे विवाहो का मतलब ये है जो अपना संसार, ये जो सक्सेसिव ऑर्डर में पिता चला गया, प्रपिता चला गया, प्रपिता प्रपिता महो चला गया, धीरे धीरे इसका खानदान आगे बढ़ रहा है, अर्थात वंशानुक्रमिक, वंशानुक्रमिक जो प्रोग्रेस है चल रहा है। वो भी वर्णाश्रम का मुताबिक चले तो कहना ही क्या है, ये तो चमत्कार होगा, लेकिन आज सब तोड़फोड़ हो गया, फिर भी हमको ये विवाह का विषय में चर्चा होनी चाहिए, ये विवाह क्या है, और जो ब्रह्मचर्य जो बता दिया, क्या सब आदमी ब्रह्मचर्य हो तो हमारा जो का क्या कोई रास्ता वास्ता है नहीं, क्या हम खराब कुछ किया, विवाह किया, बोले ना ऐसा नहीं, विवाह का मतलब है एक पवित्र बंधन, दो आत्मा, अंग्रेजी में बताया गया फिलोसोफर किसी बड़ा, जा मैरिज इज नथिंग बट फ्रेंडशिप बिटवीन टू ह्यूमन सोल हैविंग टू डिफरेंट, शरीर अलग है लेकिन दोस्ती है, और हमारा सामवेद का जो मंत्र है, विवाह का मंत्र है, उसमें भी एक ही बात, यही बात बोला, ये दोस्ती है, दो आत्मा है तो सो दो शरीर है, एक पूर्व एक मर्दाना है एक जनानी, लेकिन ये दोस्ती इतना है, दोस्ती बना लो, और अंग्रेजी में यही बताया मैरिज इज नथिंग बट फ्रेंडशिप बिटवीन टू ह्यूमन सोल्स हैविंग टू डिफरेंट बॉडीज, सेपरेट बॉडी, मेल फीमेल, और
हमारा सामवेद में भी इसका चर्चा किया सुंदर। जदिदम हृदयम तबो तदिदम हृदयम ममो, आपका जो मन है शरीर है यही मेरा है, मेरा अलग कुछ नहीं है। जदिदम हृदयम तबो, आपके हृदय में जो कुछ भी है वही मेरा हृदय है। आज से एकदम एक बन यूनिफाई कर दिया, एक हो गया। जदिदम हृदयम तबो तदिदम हृदयम, ये हो गया। और ये जो बंधन है, विवाह का बंधन है, पवित्र बंधन, ये बंधन के द्वारा सांसारिक उन्नति और अपना वंशानुक्रमिक जो प्रोग्रेस है ये चलते रहेगा। और शादी ऐसा बड़ा चीज है, ऐसा बड़ा चीज है, तो बताने जाए तो समझने वाला कोई नहीं। शादी इतना ऊंचा चीज है, आजकल का जमाने में द कंसेप्शन ऑफ मैरिज इज टोटली फेल्योर। एक बूंद भी नहीं बचा, सब गया, पानी का पानी गया, कुछ भावना नहीं है, सब एंजॉय करो, हरी छागल कहीं का। शादी का कुछ जो मकसद है, जो जो आइडियलिज्म आदर्श है, शादी कुछ नहीं बचा, सब गया। पर हमारा गुरुजी केशव गोस्वामी महाराज कहते थे जे ये सब पिता माता ये लोगों को ट्रेनिंग होनी चाहिए, कैसे पिता माता होना चाहिए, पिता माता होने का ट्रेनिंग, कैसे गुस्सी में आप बोलते थे। हम तो बोला ठीक बोला एकदम। एक बात ये है कि हमने देखा ये वृंदावन में भी कई जगह शांतिपुर में इधर उधर देखा, अपना ध्यान देखे इस बात को देखा, मथुरा में भी देखा, वृंदावन बहुत देखा ऐसा केस। हम चिंता हैरानों के चिंतन करते रहे कि अगर पति पत्नी का अंदर में सद्भाव है और पति का पति सद पति सद्धर्मों का पालन करते हैं, पत्नी भी पति को सहायता करती है, ऐसा करके एक जो जोड़ी है एकदम पक्का। इसमें पति देवता का जो मकसद है भगवत प्राप्ति भजन करना, पत्नी का भी यही है, और दोनों मिलकर अगर एक साथ भजन करने बैठे तो कहना क्या है। पति पत्नी एकात्मा होके अगर भजन करने बैठे भगवान खींचे आता है। हम गप नहीं कर रहे हैं, हम भगवत से भी उदाहरण देंगे, कई उदाहरण हम देंगे हैं, हम गप नहीं कर रहे हैं, सच्चा कह रहे हैं। ये देखो मनु जी महाराज और सत रूपा दोनों इकट्ठा होके भजन में बैठे गोमती गंगा का किनारे, वही तो है ना नैमिष क्षेत्र जहां हम गए पहले, नैमिष क्षेत्र, वहां पति पत्नी एक साथ भजन करने बैठे। कई उदाहरण है ऐसे, वशिष्ठ मुनि भी भजन किया पत्नी के साथ, बहुत सारे उदाहरण है ऐसा। उत्तरी मुनि भी है भजन किए ऐसे, पति पत्नी एक साथ भजन करने से भगवान भागे चले आता है। लेकिन समझे नहीं, आजकल के जमाने में ऐसा एकतान यूनिफिकेशन ऑफ सोल क्वाइट इम्पॉसिबल, असंभव है। कली का प्रभाव है, सारे एकदम वर्णाश्रम सिस्टम जो है तोड़ फोड़ के चूर चूर हो गया। फिर भी हम कह रहे हैं कि पागल का मां भी कह रहे हैं, क्या करें। हमारा वृंदावन में, मथुरा में भी हम देखा, वृंदावन में देखो अद्वैत बट में जाओ वहां देखो विजय कृष्ण गोस्वामी अपना पत्नी को पत्नी को लेकर इतना भजन जमा के हैं। अभी तो नहीं है, चला गया बहुत साल हुआ, ऐसा हो सकता है, एवरी पॉसिबिलिटी है। ऐसा मत सोचो कि पत्नी है तो बेकार है हम तो ना, ऐसा नहीं। लेकिन समझना चाहिए विवाह क्या चीज है, अगर गलत समझे तो कुत्ता बिल्ली बन जाए, विवाह के द्वारा कुत्ता बिल्ली की जिंदगी हो जाए, और सही ढंग से समझे तो हो गया मलामा, कोई दिक्कत तो कुछ है नहीं। ऐसा करके अद्वैत को सह भजन किए सीता देवी का साथ, और हमारा ये शिवास पंडित मालिनी माँ का साथ, ऐसा भजन देखो
बहुत बहुत सुंदर है, ऐसे चल रहा है, लेकिन मकसद उसका जो लक्ष्य है, टारगेट है, ये सही ढंग से पालन करना चाहिए टारगेट। और विवाह का जो मकसद है, कुछ नहीं बचा, सब खराब हो गया। विवाह मतलब वो सोचे कि हनीमून करने जाए, एंजॉय करे, कुछ नहीं है ये सब, कहीं किसी जगह लिखा नहीं है शास्त्र में, सब यूरो सोसाइटी का नकली कर रहा है। कुत्ता बिल्ली बनना चाहता है आदमी, अगर कुत्ता बिल्ली बनना चाहे तो क्या शर्म की बात है, डिग्रेडेशन ऑफ ह्यूमैनिटी। और विवाह का साधारण अर्थ है विशेष रूप में पत्नी का जो दायित्व रिस्पॉन्सिबिलिटी अपना कंधे पे लेना, विवाह विशेष रूप में बहन करना, विवाह बाह मतलब बहन करना, बी माने विशेष, बी माने विशेष, विशेष रूप में पत्नी का दायित्व रिस्पॉन्सिबिलिटी अपना कंधे पे लेना, ये विवाह है। देखिए अपना कर्तव्य का पालन करो। अब ये प्रश्न आता है, ये काम उपभोग करना ही विवाह का मकसद नहीं है। हमने कुछ दिन पहले भागवत से, याद है आपको, भागवत से हम चर्चा कर रहा था, ये जो काम उपभोग करने का जो व्यवस्था है, आदमी ने बना लिया अपने आप, भगवान ने नहीं दिया, वो अपने आप बना लिया काम एंजॉयमेंट, तो इसमें हमने चर्चा किया बहुत, जे ये काम कभी भी अपना सेचुरेशन पॉइंट में जाने वाला नहीं, काम कभी अपना सेचुरेशन पॉइंट में जाने वाला नहीं है, अनंत काल में जाने वाला। इसलिए हम चर्चा किया, अंग्रेजी कथा में ज्यादा किया चर्चा, ये भागवत का नवम स्कंद का 19 अध्याय में 14 नंबर श्लोक, न जातु काम कमानम उपभोगे न सम्मति हविषा कृष्ण वत्मैव भूयो एवाभि वर्धते। महाराज काम कभी पूर्ति होने वाला नहीं है, जैसे आग में जैसा घी तेल इनफ्लेमेबल ऑब्जेक्ट डालते चलो तो आग तो बुझेगा थोड़ी, आग तो बढ़ते रहेगा, ऐसा उदाहरण दिया गया भागवत में। नौ जातु काम कमाना उपभोगे न सम्मति, काम कभी काम उपभोग के द्वारा सेचुरेशन पॉइंट में कभी नहीं आने वाला, इन्फिनेटिव प्लॉट में, क्योंकि हविषा वत्मई वो भूयो एवा भी वर्धते। जैसे अग्नि में जितना सारे फ्यूल डालो, घी चर्बी जो कुछ भी दो, उसमें आग बढ़ते चलेगा, बुझेगा थरी। भागवत जी महापुराण में ऐसा है बताया गया, 11 स्कंद में 5वां अध्याय में 11 नंबर श्लोक, लोके व्यामीश मद्द सेवा नित्ता ही यंतोर नोही तत्रो चोदना व्यवस्थिति स्तेषु विवाह योग्य सुराग्रोहिर रासु निवृत्त रिष्टा। समझा आई बात समझ में? लोके व्यामीश मद्द सेवा, ये जो जनता में जो एंजॉयमेंट का जो प्रोपेंसिटी है, प्रवृत्ति है, हैं व्यामीश मद्द सेवा, आमिष खाना, मद मांस खाना, ये तो स्त्री पुरुष एंजॉयमेंट करना, ये जो लोके व्यामीश मद्द सेवा नित्ता ही यंतुर नौही तत्र चोदना, चोदना मीन प्रेरणा का जरूरी है नहीं, माया देवी का प्रेरणा अंदर से है ही है, बाहर से कौन सी प्रेरणा जरूरी है, ये इसी में व्यस्त रहते हैं, इसी में उलझे हुए रहते हैं हर वक्त, इसमें प्रेरणा का जरूरी है, बिना प्रेरणा हो जाता, और भगवत भजन करो तो प्रेरणा नहीं मिलती है? राम भजन का आलसी और भोजन का होशियार, भजन में कोई मन नहीं लगता,
और ये सब भोजन में ठीक है। भोजन मतलब इंद्रियों के द्वारा, आंखों का भोजन, कानों का भोजन, त्वचा का भोजन, वो करते रहते हैं, ढूंढते रहते कहाँ एंजॉयमेंट मिले। इसीलिए भागवत में बताया ये व्यवस्थिति तेसु विवाह, ये जो बदमाशी बंद करने के लिए विवाह का सिस्टम हुआ। व्यवस्थिति तेसु विवाह, इधर विवाह के द्वारा वैवाहिक बंधन करके पवित्र संसार जिंदगी गुजारा करो, इसमें तुम्हारा कंट्रोलिंग भी आएगा धीरे धीरे, और दारू पीने वाले के लिए यज्ञों की व्यवस्था किया जाए। ये यज्ञ जब होगा तब थोड़ा पा इसमें कंट्रोलिंग, इसमें ये माने नहीं है कि जे सूरा पाने सूरा पान के लिए दारू पीने के लिए खुल्ला खुला लाइसेंस दिया गया, ऐसा नहीं। इट्स वन काइंड ऑफ कंट्रोलिंग। ये जो हंगामा चल रहा है इसका धीरे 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 कंट्रोलिंग करने के लिए व्यवस्थिति स्तेषु विवाह यज्ञ, व्यवस्थिति व्यवस्थिति स्तेषु विवाह यज्ञ सुराग्रहेर रासो निवृत्त रिष्ठा, इसको कंट्रोलिंग अल्टीमेटली टू गेट कंट्रोल ओवर देयर फैंसिफुल एटीट्यूड ऑफ एंजॉयिंग मूड, इसीलिए व्यवस्था किया। तो ऐसा करके कंट्रोलिंग करने के लिए व्यवस्था किया, और आम आदमी समझे कि लाइसेंस मिल गया, विवाह हो गया तो लाइसेंस मिल गया, चलो कुछ भी कर बैठे बैठे मजा ले ले, नहीं ऐसा नहीं। तो ये जो विवाहों का मकसद है, एक साथ पति पत्नी मिलके कर्दम ऋषि ने बहुत चर्चा किया इस विषय में, किस विषय में कर्दम ऋषि तीसरा स्कंद में सुंदर, अब समय नहीं है इस बात का चर्चा करे, जो गृहस्थ व्यक्ति पति पत्नी मिलके धर्म अर्थ क्याम मोक्षों का दोहन करे, उसमें अल्टीमेटली सब विवाह का समय कितना दिन है। ब्रह्मचारी हमने ये आर्टिकल लिखा ना, ये इसमें आर्टिकल अनुवाद किया, ये संकलन किया, इसे लिखा नहीं मेरा डायरेक्टली। आश्रम सन्यास धर्मों, सन्यास आश्रम धर्मों का बारे में ये आर्टिकल निकाला बहुत दिन पहले, आज से 10-12 साल पहले उसका अंग्रेजी अनुवाद हुआ, वो भी इंटरनेट में दिया गया, विचार करके देखना, बहुत सुंदर। इसमें माने ये है, ये काम उपभोग विवाह जीवन का उद्देश्य अगर मान ले तो ये पाशविक पशु जैसा जिंदगी हो गया। इसमें योग अभ्यास होने का कोई संभावना है नहीं। उस सन्यास आश्रम का तात्पर्य है गौड़ियो गौड़ियो भगवत भजन में, गौड़ियो समाज में, ये जो सुंदर एक पतला किताब ट्रियाटाइस, इसमें जिंदगी को अगर चार भाग में भाग किया जाए, 25 साल तक आप ब्रह्मचर्य जो पालन करो, बच्चा बड़े हुआ, पढ़ाई लिखाई किया, धीरे धीरे बढ़ते चले, 25 साल तक पूरा गुरु गृह में रह के, या तो किसी भी आजकल के जमाने में क्या जो व्यवस्था है बन पाए वो करना, क्या करें, ऐसे तो शास्त्रों का नियम है। उसके बाद अगर समावर्तन करने का इच्छा है, मतलब शादी करने का इच्छा है, जो उसको मैचिंग भरजा लाना चाहिए, गोत्रों और तुम्हारा वर्णों, इसमें अगर उल्टा पलटा हो जाए तो वर्ण संकर का उत्पत्ति और समाज संसार का विपत्ति जरूर है। इसमें क्या होता है, 25 साल तक हो गया, और 25 से 50 साल तक इतना ही समय, 50 साल तक संसार गृहस्थ धर्म पालन कर लिया, बच्चा पैदा हुआ, बच्चा हुआ है उसका तो व्यवस्था कर दिया, 50 होने के बाद धीरे धीरे संगत होगा, वानप्रस्थ लेके चले, वानप्रस्थ मतलब बीवी को संग लेके चले, या तो बीवी को छोड़ के चले, बीवी को पुत्र का, अपना पुत्र का हाथ में बीवी का दायित्व दे के रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिर चलो। उसके बाद 75 साल तक ये जो वानप्रस्थ, ऐसे तो लिखा है भाई, और 75 से 100 साल तक सन्यासम लिखा हुआ है,
लेकिन हमारा भक्ति संन्यास जो है, भक्ति संन्यास, कर्म संन्यास का ये सब विषय जगह जगह लिखा हुआ है, लेकिन हमारा भक्ति संन्यास है। भक्ति संन्यास में विशेष ये है, जब ही संसार फीका पड़े, लगे कि कुछ भी नहीं है और गुरु का कृपा मिल जाए पूरा, तो भक्ति संन्यास लेने के लिए कोई आपत्ति नहीं। लेकिन कोई अगर अनक्वालिफाइड आदमी संन्यास लेने के लिए व्यस्त है, सिर्फ इसलिए कि मेरे को प्रणामी मिलिए, सम्मान मिले, सब दंडवत करे सब, तब तो हो गया छुट्टी। या अपना सुविधा के लिए संन्यास ले लिया तो हो गया छुट्टी, और इसीलिए समाज में विपत्ति आ गया चारों ओर। भक्तिविनोद ठाकुर कह रहे हैं कि समाज संसार में त्यागी व्यक्ति का, सन्यासी व्यक्ति का संख्या दिन पे दिन बढ़ते रहा है। अगर ऐसा देखा गया तो कोली का प्लॉटिंग है, कोली का एक प्लानिंग है। जो भी है छोड़ो, इस विषय पे आओ, हमारा जो चर्चा का विषय है, प्रशांत आत्मा विगत भीर ब्रह्मचरी व्रत स्थित मन संयम मच्चित्तो युक्तो असितो मत्परः। समझा? ऐसे प्रशांत चित्त व्यक्ति भय विगत भय भय वर्जितो ब्रह्मचारीशील होके मन संयम करके मत्परः अर्थात मेरा विषय चिंता करते रहे, मत्परायण मदगत चित्त होके समाधिस्थ हो जाना। और इसका जो अंतिम रिजल्ट है, ये असंप्रज्ञात समाधि लग जाता है। राज योग में परे बाद में चर्चा करेंगे। अब विवाह कोई खराब चीज नहीं है, शास्त्रों का कोई चीज खराब नहीं है, लेकिन सब आदमी नाजायज फायदा लेकर इसको कंटामिनेशन कर दिया, खराब कर दिया। काम भोग करना ही विवाहित जीवन का उद्देश्य नहीं है। अगर ऐसा हो जाए तो पशु का जिंदगी बदल जाए। इसमें अभ्यास जो करने का कैसे व्यवस्था हो पाएगा? लेकिन हमने देखा है शास्त्रों में मुनि ऋषि बड़े बड़े सब हैं, सनाम धन्य विख्यात तो सब विवाह किया, उसका संतान भी है। और शास्त्र में है वेद अध्यापयन्ते, आचार्य जो शिष्य को उपदेश करे, सत्यं सत्यं वदो धर्मम चरो प्रजातंतु मा व्यवच्छेद व्यवच्छेद सी आका। अगर इसका मानी है सत्य बोलना, सत्य को पालन करना, धर्म का अनुष्ठान करना, संतान का जन्म देना, तैत्तरीय उपनिषद में है वंश रखा करना। क्यों? पिंडार्थम, जब पिंडो दान करे, पानी दान करे, कौन करेगा? पिंडो दान करने के लिए, जल पानी देने के लिए अपना वंश धारा को रखना चाहिए, बस इतना ही है। और भार्या अर्थात बीवी को शादी करने का मकसद शास्त्र में बोला है, ये कुछ भी नहीं है, पुत्रार्थे क्रियते भार्या। भार्या अर्थात बीवी को ग्रहण करे, शादी करे, पत्नी को ले आए, पत्नी को है ना मर्यादा दे, किस लिए? भजे पुत्रार्थे क्रियते भार्या, पुत्र पिंडदान प्रयोजन, पुत्र किस लिए प्रयोजन? पिंडदान के लिए और पुत्र प्राप्त करने के लिए, यही विवाह का व्यवस्था है। और हमने भागवत से अभी विचार करके दिखाया, अभी विचार करके हम भागवत से दिखाया आपको, ये विवाह करने का क्या मकसद है, इसका हमने विचार करके दिखाया भागवत से। लोके व्यव्यामी शमद्द सेवा नित्ता ही अंतर न ही तत्र चोदना। लोग सब अपना अपना मनमानी चल रहे हैं, इसको रेगुलेट करने के लिए विवाह का व्यवस्था किया, रेगुलेट करने के लिए, जैसे कि
उल्टा सीधा संबंध न बनाए किसी के साथ। व्यवस्थिति स्तेषु विवाह योग्यो सुराग्रही राशु निवृत्त रिष्ठा, इसीलिए व्यवस्था किया। और मानो विचार करके देखो, जो ऐसा आइडियलिज्म जिसका जिंदगी में है उसका विवाह क्या कर सकता है। मनु महाराज का पुत्र जो है, पियव्रत का बारे में हमने बताया था बहुत दिन पहले, विवाह तुम्हारा क्या नुकसान कर सकता है, आओ विचार करो। तमाम शास्त्र में ये है, पुत्रार्थे क्रियेत भार्या। अभी ये विचार आता है, ये उद्देश्य साधन करने के लिए, अर्थात हमारा पुत्र का जन्म हुआ, एक और दो पुत्र का जन्म हुआ, बस मैं अपने को कंट्रोल कर लिया पूरा एकदम कठोर कंट्रोलिंग। आंखों का सामने भोगने का वस्तु है लेकिन फिर भी भोगने का कोई इच्छा नहीं है, ये सबसे बड़ा विषय है। भोगने का वस्तु से भागो भागो भागो, जितना भागते रहो वो भोगने का वस्तु आपका पीछे भागेगा। ऐसा बनाओ जिंदगी का स्थिति जैसे तमाम भोगने का एंजॉयमेंट के तमाम सम्मान प्रतिपत्ति प्रतिष्ठा भोगने का चीज सामने धड़ा हुआ है लेकिन फिर भी उसमें लगन नहीं है, ये सबसे बड़ा बात है। इतना ऊंचा विचार है कि आम आदमी समझे नहीं, कितना ऊंचा विचार है। देखो तमाम चीज है सामने लेकिन इच्छा ही नहीं है भोगने की, क्या करें। ये पुत्रार्थे क्रिये तो भार्या, ये आइडियलिज्म लेके अगर कोई शादी करे तो ये उद्देश्य इसका जो आइडियलिज्म है, पुत्र जन्म दिया और ये उद्देश्य छोड़ के बाकी जिंदगी में कठोर कंट्रोलिंग में है। तमाम शास्त्र में निषेध है एंजॉयमेंट। अभी ये विचार करने का विषय है कि वो उद्देश्य साधन, अर्थात मेरा 25 साल में अगर शादी हुआ और एक बालक का जन्म हुआ, ये जैसे कर्दम ऋषि का जिंदगी में, कर्दम ऋषि ने नक्की कर दिया, नक्की मतलब फैसला, गुजराती अर्थ है ये नक्की किया। वो हमने तब तक संसार बंधन में रहेंगे, पत्नी का साथ ये विचार किया और शादी का पहले ही बता दिया मनु महाराज को, हमको संसार करना है तब तक जब बच्चा ना पैदा हो, लड़का हो गया तो हम चले जाएंगे जंगल में, ये राजी है। और हाँ राजी है, चलो कोई बात नहीं। तो होनहार का खेल है, पहले ही 9 बच्चा पैदा हुआ, सारे बालिका है। तो कर्दम ऋषि बोला हैरान की बात, हम चले अभी जंगल पर, कैसे जाओगे आप, तो ये सब इसका बोझ कौन संभालेगा, उसको शादी कराना है, क्या करना, हम करेगा क्या, हम कैसे करें। तो कर्दम ऋषि भगवान का इच्छा से रह गया और ठाकुर जी की इच्छा से नेक्स्ट जो बच्चा हुआ वही है कपिल जी महाराज, साक्षात भगवान। ये आदेश मिला था कर्दम ऋषि को, आदेश मिला तो हम आ रहा है, कोई चिंता मत करो। और कर्दम ऋषि अपना पति पत्नी का जुमा, अपना लड़का कपिल जी महाराज के हाथ में देकर प्रभुजाए ग्रहण कर ली, जंगल में चले गए सन्यास लेके। ये जो इधर ये भी क्वेश्चन आता है, ये जो पुत्रार्थे क्रियेत भार्या, एक तो लड़का अगर जन्म हुए, ये विवेच चर्चा करने का विषय ये है। ये जो उद्देश्य है जिसके लिए शादी, इसके लिए कितना टाइम आवश्यक है, ज्यादा से ज्यादा 15 साल 20 साल या तो 25 साल पकड़ ले अति सामान्य, बाकी जिंदगी जो है बड़ा संयम कंट्रोलिंग का साथ एकदम पूरा जिंदगी कठोर भजन में लगे रहो,
देखो क्या बात है। ये अनुशासन जो है शास्त्रों का, ये अनुशासन ये जो अनुशासन है शास्त्रों का, ये क्या संन्यास धर्म पालन से कम है कि ज्यादा है, ये बताओ। आजकल का संन्यास धर्म जो है ये संसारिक व्यक्ति से भी नीचा हो गया। ऐसे संन्यास धर्म तो सबसे ऊपर है, लेकिन ये लोग पालन नहीं करे तो क्या घृणा का वस्तु हो जाए। तो ये जो अनुशासन है ये हमारा ख्याल से संन्यास धर्म पालन करने से कम नहीं है, ज्यादा है। संन्यास धर्म पालन करने से कम नहीं है, बड़ा कठोर है नियम, कठोर। विषय का अंदर रहने से भी संयम कंट्रोलिंग बना के रहना ये कितना बड़ा विषय है। विषय का अंदर रहे फिर भी विषय कुछ नहीं कर पाए, ऐसा अगर होए तो ये सबसे बड़ा चीज है। विषय का अंदर रह के भी ऐसा संयम साधन, इसमें ज्यादा दृढ़ता रिजिडिटी रिजोल्यूशन इसका प्रयोजन है। जरा सा भी थोड़ा मकसद हिल जाए तो आप एकदम नीचे गिर जाओगे, कोई संदेह नहीं है। इसी के कारण शास्त्र में ये लिखा हुआ है जो गृहस्थ व्यक्ति का विवाहित जीवन में ये जो संतान का जन्म हो गया, बाकी जिंदगी जो है ब्रह्मचर्य है। अरे बाप रे बाप, ये कितना कठिन है, कितना कठिन है, विचार करके देखो। जैसे भक्ति विनोद ठाकुर जी ने किया है, शिवास पंडित जी ने किया है, अद्वैत गुरु से, अरे बाप रे बाप कितना कठिन है ये, कोई मजे का बात है क्या? इसीलिए शास्त्र में बोला हुआ है गृहस्थ व्यक्ति के लिए अविहित काल अर्थात संतान जन्म देने का समय छोड़कर बाकी समय जो है कठोर ब्रह्मचर्य पालन करना। ओह क्या इतना कठिन है, आहा हम तो सलाम करते हैं लोग, बाप रे बाप ब्रह्मचर्य पालन करते। तो आपका डरने का विषय ये नहीं है कि प्रशांतवात्मा विगत भीर ब्रह्मचारी व्रत स्थित। आप बोलो ब्रह्मचर्य तो हम नहीं है तो हम कैसे करेंगे, हमारे लिए नियम नहीं है कि गीता उन्ना ना, आपके लिए भी है। ये विचार तैयार करके देखो, ब्रह्मचारी है गृहस्थ व्यक्ति भी ब्रह्मचर्य पालन करे। और ऐसा करके हमने, और ब्रह्मचर्य का मानी है ब्रह्म में विचरण करने वाले, वो ब्रह्मचारी। चारी माने चरण करते हैं, जिसका मन भगवान में बिल्कुल है ही नहीं, वो दिखाने के लिए लाल कपड़ा ले लिया, पीला कपड़ा ले लिया, तो क्या फायदा है। जिसका मन ब्रह्मचर्य में रमण करते रहते हैं वो तो देखने से पता चलता उसका कितना बड़ा अफसोस की बात है। आजकल के जमाने में ऐसा साधु मिलना सचमुच कठिन हो गया, जिसका पास जाने से एकदम दिल में आनंद उछल पड़ता है, जैसे मानो कि लगता है कि आनंद लेकर आया है बाबा। कौन जाने, हमने देखा, प्रैक्टिकली देखा, जो आदमी गुरुजी के पास आते थे क्या आनंद है, अरे अरे गुरुजी कुछ क्या रसगुल्ला बांट रहा है कि पकौड़ा भर रहे, कुछ नहीं, लेकिन आने से ही इतना आनंद है। महाराज जी धन्यवाद, अरे कितना आनंद है। अरे हमारा खुद का बात ही हुए, कलकत्ता में प्रेस का काम के लिए रहा, ओ 7-10 दिन बाद आया, छलांग लगा के गुरु जी का घर, गुरु महाराज की जय, बस क्या आनंद, गुरु जी उछल पड़ते हम भी उछल, कितना मजा है। ये आश्चर्य की बात है, जिसका अंदर में भगवान विराजमान है उसका तो आनंद देना ही काम है, क्योंकि आनंदम ब्रह्म, भगवान आनंदमय है। जिसका अंदर में है वो स्वाभाविक, उसका लिए रसामृत सिंधु में जो रूप गोस्वामी पाद जी ने बताया कि एक भक्त जो है वो प्रेरणम प्रेरणम सर्व जगताम, वो तमाम दुनिया को आपायित कर सकता है बिना रसगुल्ला पकौड़ा
आइसक्रीम वो दुनिया को अपायन कर दे, इसका अंदर में भगवान है आनंदम ब्रह्म, भक्ति है भक्ति देवी, इतना आनंद है, वो आनंद बंटवारा कर सकता है। जिसका आनंद में, जिसका अंदर में जड़ जगत का आनंद है, वो जड़ जगत का आनंद का बंटवारा करने जाए तो आप भी, वो भी मरेगा, जिसको बंटवारा, जिसको बंटवारा करे वो भी मरेगा, तो हम क्या कर सकता है। तो ब्रह्मचर्य का मतलब है ब्रह्म में विचरण करने वाले, ये माने पक्का समय लेना। ब्रह्मचारी मतलब ये नहीं लाल लील कापर पॉइंट पहन लिया हो गया, नहीं, उतना इजी नहीं है। ब्रह्मचारी एक सन्यासी वास्तव, एक वास्तव एक बाबा को दर्शन करो तो आपको पता चलेगा, देखने से ही पता चलेगा, जैसा आंख जैसा। एक वास्तव साधु को दर्शन करने जाओ तो जैसे कि आंख जैसा चल रहा है, इतना ब्राइटनेस है, आध्यात्मिक तेज है उसका अंदर में, इफाल्जेंस। और दूसरा श्लोक में चर्चा करें, क्योंकि बहुत समय नहीं है, फिर भी इच्छा होता है, क्या करें। जुंजन एवं सदात्मनम जोगी नियत मानसः शांतिम निर्वाणो परमाम मत संस्थाम अधिगच्छति। धीरे धीरे विचार करना, क्या है, पहले बोला है जुंजन एवं, जुंजन एवं सदात्मनम जोगी नियत मानसः शांतिम निर्वाणो परमाम मत संस्थाम अधिगच्छति। समझा क्या बोला, योगी मतलब इसी प्रकार से सदा निरंतर आत्मनम जुंजन, मन को समाहित करके, जुंजन मतलब लगाना, मन को लगाना, आत्मनम जुंजन, और आत्मनम जुंजन का माने मन को समाहित करके। अरे महाराज आत्मा का अर्थ तो कैसे मन किया आपने, आत्मा का अर्थ तो आत्मा है, बोले नहीं, आत्मा रामस्य मुनयो निर्गंथ्यापि उरुक्रमे कुर्वन्ति अहेतुकिं भक्तिम इत्थं मुत गुणः हरि। इस श्लोक का चर्चा करना, कभी समय हो तो हम चर्चा करने का चेष्टा करेंगे। महाप्रभु जी ने सनातन को कह रहे हैं, ये विश्वकोश में अलग अलग जगह बड़ा बड़ा डिक्शनरी है, शब्दकोश, ये शब्दकोश में इसका आत्मा का अर्थों में मन भी आता है, आत्म शब्द धृति मन बहुत सारे पर्यावसिक शब्द। तो आपको विश्वास नहीं हो सकता, ग्रामर जो संस्कृत पढ़ता है उसको पूछ लेना, आत्मा शब्द में ये आता है शब्दकोश में, हमारा जो अमरकोश है उसमें भी सब लिखा हुआ पर्यावसिक शब्द, ये आत्मा। तो आत्मनम जुंजन इसका मतलब मन को समाहित करके, ये माने हुआ नियत मानस सन निश्चल मना होकर मत संस्थाम अमाते अवस्थित हम में मुझ में, ठाकुर जी कहते हमारा अंदर में मन को लगाया, और निर्वाणो परमाम शांतिम निर्वाण रूपी, निर्वाण मतलब कोई जलन नहीं है, हमारा मकसद निर्वाण नहीं, हम तो भगवान का सेवा चाहते, कि निर्वाण का यह अर्थ लगाया कि निर्वाण मतलब संसार में जितना जलन है, हैं, चेत दर्पण भवो दवाग्नि निर्वापन, दवाग्नि चल रहा है, ये निर्वाण मतलब ये सुख दुख के बाहर चले जाना, और जाने से ही शांति हो जाता। संकल्प विकल्पात्मक जो मन, इसमें जो डिसेटिस्फेक्शन है, जो बेचैनी है, एक ही कारण है कामना वासना। तो निर्वाणो परमाम शांतिम निर्वाण रूपी परम शांति को अधिगच्छति मन प्राप्त करता है। समझा मेरा बात, नहीं समझा, ये जो चर्चा किया इसमें आता है जुंजन एवं सदात्मनम योगी नियत मानसः शांतिं निर्वाण परमाम
मत संस्थाम अधिगच्छति। माने ये हुआ, इसका मतलब ये है, तात्पर्य ये है, पहले पहले जैसे बताया प्रोसीड्योर, इसी के द्वारा निरंतर मन समाधान करते हुए मन को एकाग्र करके निश्चल करो, निश्चल हो जाता है मन। इसी रो ऐसे रो स्थिर चित्त जोगी निर्वाण रूप परम शांति को प्राप्त करता है। ये शांति, ये शांति कैसे मिलता है? बोले शांति मुझ में, अतः हम जो भगवत तत्व है, हम जो भगवान है, मेरे में ही समाहित तो मन है, इसीलिए शांति। मेरे में समाहित तो मन है, इसीलिए शांति। शांति तो शांति का पूरा सोर्स है भगवान, आनंद का पूरा सोर्स है भगवान। अभी चर्चा करके बताया दूसरे श्लोक में, बड़ा सुंदर काम का श्लोक है, बहुत ध्यान देना चाहिए। युक्त वैराग्य का, भक्ति मार्ग का ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट श्लोक है। इसको अगर व्यवहार किया जाए तो अपना जिंदगी में नाति अस्नतस्तु योगोस्ति न चैकांतम मनस्नतः न चाति स्वप्नशीलस्य जाग्रतो नैव चार्जुन। क्या? न अति अस्नतस्तु योगोस्ति न चैकांतम मनस्नतः। जो ज्यादा खाता है ध्यान में, आलू का परोठा ये सब, ये वो बनते चले, हम खाते चले हैं, बहुत खाए, ये खाने पीने में लग जाए जो, इसके लिए योग नहीं होने वाला। और जो खाना छोड़ दे, भले उसके लिए भी योग नहीं है, उसके लिए भी योग नहीं है, सहायता सहायक योग सहायक नहीं बनेगा। एकदम खाना पीना छोड़ दिया, बल नंगा बाबा, अनाहारी बाबा, फलाहारी बाबा, बहुत सारे बाबा है। नाति अस्नतस्तु जोगो अस्ति न चैकांतम मनस्नतः। ज्यादा खाने वाले का भी जोग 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 संभावना नहीं है, पॉसिबिलिटी नहीं है जोग साधन। जो कम खाता है, बिल्कुल नहीं खाता, उसके लिए भी नहीं। और ज्यादा सोता है, छ आठ आठ घंटा, दस दस घंटा सोने सोए रहते हैं, उसके लिए भी नहीं। न चाति स्वप्नशीलस्य जागरतो नैव चार्जुन। जो ज्यादा सोते रहते हैं उसके लिए भी योग नहीं, जो ज्यादा जगते रहते सोते ही नहीं उसके लिए भी योग होना नहीं, संभव नहीं। न चाति स्वप्नशीलस्य जागरतो नैव चार्जुन। तो क्या हुआ श्लोक? नाति अस्नतस्तु योगोस्ति न चैकांतम अनस्नतः न चाति स्वप्नशीलस्य यागरतो नैव चार्जुन। तो फिर किसका योग हो सकता महाराज? भगवान बोले देखो, युक्ताहारो विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखः। प्रभात अक्सर कहते थे, पोपद अक्सर कहते थे ये युक्त वैराग्य के बारे में, न निर्विन्न नातिशक्त भक्ति योग अश्व सिद्धि दो। प्रभाजी भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर जगतगुरु ये बताते थे अक्सर, न निर्विन्न नातिशक्त भक्ति योग अश्व सिद्धि दो। जो निर्विन्न नहीं है, विषय से एकदम विकार आ गया, नहीं गुस्सा आ गया विषय से, नहीं ऐसा नहीं। न निर्विन्न न अति शक्त, विषय में आकर्षण भी नहीं है, तो है ठाकुर जी का विषय है। न निर्विन्न न अति शक्त, निर्विन्न बन जाए तो मतलब इसमें वीकनेस है, ये खराब है, भक्ति का अनुकूल नहीं है। भक्ति अनुकूल मात्रों कार्य स्वीकार, भक्ति प्रतिकूल भाव वर्जन अंगीकार। समझा मेरा? सो न निर्विन्न नाति शक्त भक्ति योग अश्व कश्य, भक्ति योग अश्व कश्य जो न निर्विन्न नाति शक्त।
तस्य भक्ति युग अस्य कस्य तस्य सिद्धि दो। सिद्धि दो माने सिद्धि देने वाली, सिद्धि देने वाली, बस हो गया। नॉन निर्भिन्न विषय में एकदम गुस्सा हो गया, एकदम दुश्मनी हो गया, नहीं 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 नहीं, अरे तमाम दुनिया को भगवान का संबंध में देखने का प्रयास प्रचेष्टा करो। अरे आया तो आया, धर लो। बहुत आदमी कुछ दे आता है मेरा साथ, दुखी बन जाएगा, हम आप फेंक दे, और ठीक है दो, कोई बात नहीं, बहुत सारी चीज देता है, हम क्या करें, हम फेंक दें, फेंकने से दुखी रोना शुरू कर देंगे, अब ले लेते चलो कोई बात नहीं, अब जिसका दर जरूरत है उसको देते हैं, और कोई अच्छा सेवा में लगा दे। तो नो निर्भिन्नो नाति सक्तो, अति आसक्ति भी ठीक नहीं है, और निर्भिन्नो घृणा पैदा होना भी ठीक नहीं। नो निर्भिन्नो नाति सक्तो भक्ति अस्सो, ऐसा मापी कोई बंदा मिले तो इसका लिए भक्ति योग सिद्धि दान करने वाले, सिद्धि मिल जाएगी। युक्ताहार विहारस्य युक्तो चेष्टस्य कर्मसु युक्तो सपनावबोधस्य योगो भवति दुःखः। इसका लिए योग बड़ा फायदादायक है। कौन मैंने जिसका युक्ताहार विहारस्य, युक्त मैंने बैलेंस्ड, प्रभुपाद जी ने अंग्रेजी में कहते थे ऑल प्रॉपर एडजस्टमेंट फॉर कृष्ण सेवा, ऑल प्रॉपर एडजस्टमेंट, प्रॉपर ऑल प्रॉपर एडजस्टमेंट। तो ये युक्त आहार, जिस आहार मेरे को भजन में सहायता करे, ये मेरे लिए, नहीं तो मैं गुस्सा हो जाता हूं, बिल्कुल नहीं। फिर यो आहार जितना तक, जितना सामान्य आहार मेरे को भजन में सहाय करे, सहायता करे, उतना ही मंजूर है। उसका एक बुद्ध ज्यादा करे तो हम उसका ऊपर, वो मेरे को दुश्मन, हम भाग यहां से। जितना जरूरत है शुद्ध रूप से बना के, शुद्ध भगवान को अर्पण करके, शुद्ध हाथ जिसका अंदर में कोई काम नहीं है, या तो हम खुद बनाए, और तो एक बंदा को एंगेज करे, ठाकुर जी का सेवा करे, बिल्कुल शुद्ध रूप से, जरा सा भी गलती हो जाए एक थप्पड़, सीखो, सीखना चाहिए, नहीं तो कभी नहीं होगा। शुद्धि का अभ्यास होनी चाहिए, हम तो बुरी आदत लगा के बैठा हुआ है। युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्तो सपनावबोधस्य योग भवति दुःखः। सो गया दोपहर को खाना पीना करके, सो गया बस 5 बजे तक, फिर एक तो थोड़ा कीर्तन वीर्तन किया, फिर सो गया 9 बजे, लिप का अंदर, रजाई का अंदर, बड़ा मजा का जिंदगी है भजन। तो ये जुगता जिसका लिए ज्यादा निद्रालु नहीं है, ज्यादा जागदे भी नहीं है, बैलेंस करके जितना जरूरी है। बामन गोस्वामी महाराज, बामन जी महाराज कहते थे कि 4 घंटा एक ब्रह्मचर्य सन्यासी के लिए काफी है, 4 घंटा विश्राम करो, बस हो गया काफी, बाकी समय ब्रह्मचारी सेवा में लगे रहे, आग जैसा जले। अरे बाप रे बाप, इतना पावर। तो ये जो इसमें कई सारे पॉइंट है इसमें, क्योंकि जोग शास्त्र में या तो मायावादी लोग है, ये वो है, ये लोग भी उल्टा सीधा व्याख्या करते रहते हैं, हैं? एक योगी का आहार विहार कर्म निद्रा जागरण, ये सारे चीज परिमित रूप से, बैलेंस रूप से होनी चाहिए। इसमें किसी जगह ऐसा लिखा नहीं कि वो कर्म फर्म छोड़ के भाग जाए। ध्यान देने वाला बात है, ये किसी जगह लिखा नहीं कि कर्म अपना कर्म फर्म सब छोड़ के भग जाओ, ऐसा नहीं लिखा है। सिर्फ इतना बताए योगी का आहार विहार कर्म निद्रा जागरण सारे बैलेंस, इतना टू दी पॉइंट होनी चाहिए जो अपना भजन का सहायक बन जाए, परिमित रूप से होनी चाहिए। किसी भी जगह ऐसा भगवान नहीं बोले कि जा सब भाग जा, सब छोड़ के सब भाग जा, ऐसा बोला नहीं। तो अपना अपना जो संस्कार कर्म करते चलो।
किंतु सन्यासीवादी ही जो मायावादी है सन्यासी, वो कर्म सन्यास जो मानते हैं इसमें वो उल्टा व्याख्या करते हैं, वो उल्टा व्याख्या करते हैं, वो कहते हैं कि कर्म अर्थो प्रणव जवाती। वो लोग बोलते हैं कि ये जो कर्म बोल के जो इन्हें बोला गया वो कुछ नहीं है, जगत का कोई कर्म सब छोड़ दो, सिर्फ प्रणव ओम ये प्रणव को जप करना यही कर्म बताया, ये उल्टा बोल रहा है। वो बोल रहा है कोई जो कर्म संन्यास ले लिया, बोले नहीं हमको कर्मों में कोई अधिकार, हम सब छोड़ दिया। अब तुम कैसे छोड़ोगे, तुम्हारा खाना पिया पीना है ना, शौचालय में जाना नहाना सब तो चलेगा, तो कैसे तुम बंद करोगे, उल्टा सीधा बोल रहे। और यहां जो अर्थ है, हम मायावादी को पूछेंगे जो संन्यासवादी है कर्म संन्यासवादी, हम पूछेंगे अच्छा भगवान जो बोला है युक्ताहारो विहारस्यो युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्तो सपनावबोधस्यो योगो भवति दुक्षो। यहाँ जो युक्ताहारो विहारस्य, ये जो युक्तो आहार विहार, आई विहार ये विहार आहार है विहार है कर्म है सब बताया। क्या भगवान तो ये नहीं, ये तो इसका माने क्या क्या करोगे आप, ये विहार अर्थो आहार विहार, आहार मतलब खाना, विहार मतलब अपना स्वाभाविक रूपे जो चलना फिरना जो जिस काम के लिए जरूरत है, कर्म करना निद्रा जागरण सब इस तो बैलेंस रूप से भगवान बोला। और अगर संन्यासवादी अर्थात कर्म संन्यास वाले मायावादी अगर बोले मैंने हम सब छोड़ दिया सिर्फ प्रणाम प्रणव जप करने के लिए बैठा, वस्तुतः योगी का क्या प्रयोजन है इसमें, वस्तुतः आहार विहार निद्रा काज कर्मों सब जो है सकल विषय की मितचारी होना जरूरी है, बैलेंस बैलेंसिंग जरूर है। ये सब जो विषय है ये नियमित एकदम रेगुलेट कर दे, एकदम एक टू द पॉइंट कर दे, ये सब व्यापार जो नियमित कर लो टू द पॉइंट कर दो, ये ऐसा मापिक संपन्न करने से उसका अंदर में कोई रिएक्शन नहीं आने वाला। और बाकी समय जो है निर्जन स्थान में, हम भक्ति युग के बारे में अभी नहीं बता रहे, निर्जन सम बोल दिया आप भी भगोगे निर्जन नहीं, निर्दिष्ट समय में तेरा सन्नाटा जगह में बैठ के योग का अभ्यास करो, ठीक है। इस श्लोक का मर्म माने ये है, इस श्लोक का माने अगर भगवान बोला जुक्ता हार विहारस, तो ये जो मायावादी है कर्म संन्यासी क्या अर्थ लगाएगा इसमें, भगवान ने जब खुद बोला जुक्त आहार विहार तुमको बिहार तुम्हारा जुक्त आहार विहार जुक्त चेष्ट कर्म सब बताया, और तुम बोला सिर्फ प्रणोप जप करना बाकी सब छोड़ दिया, नहीं ऐसा नहीं, ये माने नहीं हो सकता, ये गलत है। तो 18 नंबर श्लोक में ये विचार आता है कि जदा विनियतम चित्तम आत्मनेवावतिष्ठते निस्पृह सर्वकामेभ्यो युक्तो इति उच्यते तदा तदा कदा तदा माने तब। अब तब कब प्रश्न करे तो ये प्रश्न ये आता है जदा जिस समय सब बैलेंसिंग हो गया, जदा विनियतम विशेष रूप में नियति नियंत्रित तो करके, जदा विनियतम चित्तम चित्त को वशीभूत कर लिया, चित्तम आत्मनेवावतिष्ठति चित्तो आत्मा में ही स्थिर हो गया, विनियतम विशेष भावे संयत चित्तो आत्मनि एव अवतिष्ठति आत्मा में ही अवस्थित है, बिल्कुल चंचल नहीं है, छोड़ दिया सब कुछ। तदा इसी समय इसी अवस्था में सर्व कामेभ्य निष्प्रिय सर्व प्रकार की कामना वासना से बिल्कुल छुटकारा मिल गया, नियत योगी पुरुष एकदम सब सब ये जो इसको ही युक्त इति उच्यते योगी सिद्ध योगी बोल के इसका ही ख्याति है, इसका ही ख्याति है
सिद्ध योगी बोल के इसका ही ख्याति है। सर्व कामना वासना से नियत एकदम सर्व कामना होते निरत होके योगी पुरुष जो है ऐसा अगर होके रहता है वो जरूर समझ लेना ये योग सिद्धो बोल के विख्यात है, इसका योग सिद्धि हुआ है। अब कोई डर नहीं है। देखो अगले श्लोक में बताया जदा दीपो निबातस्थो नेंगते सोपमाश्रिता को उपमाश्रिता बजे जथा दीपो निबातस्थो नेंगते सोपमाश्रिता। ये उदाहरण फिटिंग है, दिस एग्जाम्पल इज जस्ट फिटिंग ही है, ये एग्जाम्पल इधर एकदम पक्का लगे। कैसा उदाहरण? जैसे एक दीप को जलाया, दिया जलाया, दीप को जलाया और दीप को ऐसा जगह रख दिया कि चारों ओर से बिल्कुल वायु नहीं है, वायु में ना संचालित वायु, ऐसे तो वायु है ही है हर जगह, लेकिन बिल्कुल वायु का संचालन नहीं है, बंद है। तो उस समय जो है ये जो दीप है, प्रदीप जो है, ये दीप एकदम चोखा चोखा जानते हो, चोखा एकदम सीधा जलते रहे, दीप का सेकिंग होना, हिलना हिलना संभव नहीं है। इसलिए भगवान ने बताया यथा दीपो निबातस्थो नेंगते सोपमाश्रित। ये उदाहरण फिटिंग है जो एक प्रदीप को जला के ऐसा एक जगह में धर दो जहां वायु का संचालन बिल्कुल नहीं है, एकदम स्थिर, तो दीप भी आपका सीधा जलते रहेगा, ऐसा चोखा जलेगा एकदम जैसे कि एकदम पिक्चर। ये उदाहरण भगवान ने बोला, ये बहुत सुंदर उदाहरण है। भगवान बताया योगिनो यतो चित्तस्थो झुंझतो योगमात्मनः। जैसे निवात निर्वायु प्रदेश में दीप सीखा जमन चंचल होता नहीं, एकदम स्थिर होकर रहता है, आत्म विषय योग अभ्यासकारी अगर अंतिम में ऐसा स्थिति में पहुंचा, संयत चित्तो योगी निश्चल चित्रो, उसका चित्त भी निश्चल हो जाता है, उसका चित्त भी निश्चल होकर रहता है, बिल्कुल हिलता नहीं एकदम। यथा दीपो निवातस्थो नेंगते सोपमाश्रिता योगिनो जतो चित्तस्य जुंजतो योगमात्मनः। समझा मेरा बात? आई बात समझ में? ये संयत चित्तो जो योगी जिसका लक्षण सब पहले पहले श्लोकों में बताया गया, इसका चित्त भी ऐसा स्टैंड स्टिल हो जाता है एकदम बिल्कुल एक जगह में। अभी बताया गया जत्रोपरमते चित्तम निरुद्धम योग सेवया यत्रो चैवात्मनात्मनम पश्यन्नात्मनि तुष्यति। जत्रो मने जिस अवस्था में योग सेवया निरुद्धम चित्तम, योग अभ्यास के द्वारा चित्त निरोध हो गया, बिल्कुल हिलता नहीं, उपोरमते उपरत निष्क्रिय हो गया, किसी विषय में बिल्कुल लगन नहीं है, चंचलता नहीं है, उपरत निष्क्रिय है, यत्रो जिस अवस्था में आत्मना आत्मा के द्वारा आत्मनि आत्मा में आत्मनम पसन, वही एक दिन पहले का जो चर्चा हुआ था उद्धरित आत्मनात्मनम, ये आ गया ऐसा ही, आत्मा को दर्शन करते रहते तो क्षति ये तुष्टि लाभ करे, एकदम तुष्ट हो जाता। जत्रो परमति चित्त्यम, जहां चित्त
उपरम हो जाता है, निश्चल हो जाता है। यहां इस बात का चर्चा होनी चाहिए, आत्मना आत्मनम आत्मनि पसन, ये क्या है। यत्रो परमते चित्तम निरुद्धम जोग सेवया, यत्रो चैवात्मना आत्मनम पश्यन आत्मनि तुष्यति। आत्मा के द्वारा आत्मा में आत्मा को दर्शन करो, आत्मा के द्वारा आत्मा में आत्मा को दर्शन करो। आत्मदर्शन क्या है ये समझने की कोशिश करो पहले। यहां जो दृष्टा है वो कौन है, योगी पुरुष। और योगी कौन है, देहेंद्रियादि नहीं है, आत्मा ही तो है। जब योग का सिद्धि हो तो योग में स्थित कौन है, ये शरीर मन है ना आत्मा है। योगी यार कौन है भैया, जिसका देहेंद्रियादि ये तो योग नहीं कर पाता, कौन करता है, आत्मा। वस्तुतः वस्तुतः आत्मा ही, ये आत्मा ही दृष्टा, आत्मा ही दृश्य है। मेरा बात समझ में नहीं आ रहा। वस्तुतः आत्मा ही दृष्टा, हम जो अपना मेटेरियल आंखें देखकर ये जड़ दर्शन के द्वारा नानात्व डाइवर्सिटी दर्शन करते रहते हैं, एक तत्व ज्ञानी व्यक्ति हर वस्तु व्यक्ति में आत्म वस्तु का दर्शन करता है। आशा जो उसका जो एक्सटर्नल शेप एंड डिजाइन ये देखने का कोई अधिकार मेरा नहीं है, अगर देखे शेप एंड डिजाइन उसमें उलझ जाएंगे। तत्वविद व्यक्ति सिर्फ आत्मा को ही दर्शन करते हैं। वस्तुतः आत्मा ही दृष्टा है, आत्मा ही दृश्य है। दृश्य कहाँ, जहां भी देखो, देखोगे रक्त मांसों का जो बॉडी है तमाम ओर देखोगे। तो एक वास्तव जो सिद्ध महात्मा, वो किसी का बाहर का जो स्ट्रक्चर है रक्त मांसों का, सुंदरी लड़की, सुंदर यू नो हैंडसम बॉय, ये कुछ नहीं देखते। आत्मा का भी दर्शन का क्षमता है, क्योंकि स्वाभाविक क्षमता है। ये तो आंखों के द्वारा जो दर्शन करते रहते हैं, ये तो जड़ दर्शन है। जिसका आत्मदर्शन हो जाता है, आत्मा में आत्मा का दर्शन करते हैं। योगी कौन है, क्या ये रक्त मांस का शरीर है, क्या ये इंद्रियां हैं, ये योगी है। योगी तो जो कौन कर रहे हैं, ये आत्मा ही। वस्तुतः आत्मा ही दृष्टा, आत्मा ही दृष्टि, चारों आत्मावश्यमिदम सर्वम, आत्मावश्यमिदम सर्वम यत किंचित जगतम जगत। इस बारे में काल हम चर्चा करेंगे, दिखाएंगे ये कितना बड़ा विचार है महाराज। इसमें अगर प्रतिष्ठित हो जाए तो तमाम हंगामा खत्म और कुछ नहीं बचेगा, सब समाधान। आज यहां तक रहे, काल चर्चा करेंगे इस विषय में। से अधिकारी जनिष्ठा सगुण परिकीर्तित विपर्यस्तु दोष सद उभयो रेश निर्णय वांछा कल्पतरो कृपा सिंधु व्यवच पतितानं पावन वैष्णवभ्यो नमः।